हेलो फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ वर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। पैरट, PARROT, पैरट मीन्स तोता। पिजियन, PIGEON, पिजियन मीन्स कबूतर। स्वान, SWAN, स्वान मीन्स हंस। काइट, KITE, काइट मीन्स चील। आउल, OWL, आउल मीन्स उल्लू। क्रो, क्रो मीन्स कौवा, CROW। हैन, HEN, हैन मीन्स मुर्गी। डक, DUCK, डक मीन्स बदक। कॉक, COCK, कॉक मीन्स मुर्गा। पीकॉक, PEACOCK, पीकॉक मीन्स मोर। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं समाप्त हुई। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।